नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एल्कॉफ कफ सिरप के बारे में। एल्कॉफ कफ सिरप, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, 100 ml का सिरप है जिसे एल्कम कंपनी बनाती है। इसमें कई प्रकार के कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे इसमें ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड देखने को मिलता है, टर्बुटालिन सल्फेट देखने को मिलता है, ग्वाइनहेनिसिन एंड मिथेनॉल। ये सारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स को मिला के इस सिरप को बनाया गया है। वन बाय वन ये चारों को फंक्शन को समझेंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा कि ये सिरप किस टाइप ऑफ खांसी में काम आती है। आपको बता दूं कि ये जो सिरप है, ये जो प्रोडक्टिव कफ होता है जिसमें बलगम निकलते हैं, उस वाले खांसी में ये काफ़ी कारगर है। अब जिसमें इतने सारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स मिलते हैं, इस सारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स के क्या क्या काम है ये समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ब्रोमोहेक्सिन के बारे में। ब्रोमोहेक्सिन ये एक तरह का मुकोलाइटिक एजेंट है। कफ को और जो स्पुटम होता है उसको ये थिन करने में काफ़ी मदद करता है। जो सांस की नली होती है, जैसे लंग्स, विंड पाइप और नोज के पास वाले जितने म्यूकस और जो फ्लेम होते हैं, उन्हें पतला करके मुंह के रास्ते ये बाहर निकालने में काफ़ी कारगर है। वहीं बात करते हैं ग्वानिफेंसिन के बारे में। ये एक तरह का एक्सपेक्टोरेंट क्लास ऑफ ड्रग से बिलोंग करता है। ये क्या करता है कि हमारे जो म्यूकस होता है, जो थिक हो जाता है, उसमें ये फ्लूइड का मात्रा को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से जो म्यूकस होता है वो ठीक नहीं हो पाता है, ज़्यादा चिपचिपा नहीं हो पाता है और वो आसानी से बाहर निकल जाता है। कई बार आप देखे होंगे जो म्यूकस होता है वो इतना चिपचिपा हो जाता है कि हमारा नाक जम जाता है, उसमें ये काफ़ी कारगर है। बात करेंगे टर्बुटालिन के बारे में। ये एक तरह का ब्रोंकोडाइलेटर है जो कि मसल को वाइड करता है, रिलैक्स करता है। जैसे ही मसल रिलैक्स होंगे तो एयरवे जो है वो वाइड हो जाता है, जिससे सांस लेने में समस्याएं नहीं होती है। बात करेंगे लास्ट कंपोजिशन, इसमें मेंथॉल के बारे में। मेंथॉल ये एक तरह का कूलिंग एजेंट है दैट प्रोड्यूस द कूलिंग सेंसेशन एंड प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम द माइनर थ्रोट एलर्जी। यदि किसी का कोई थ्रोट एलर्जी हो गया है, उसमें ये काफ़ी कारगर होता है। ये पूरी जानकारी थी इसके कंपोजिशन के बारे में। बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट का। इसका कोई मेजर साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जैसा और सब मेडिसिन में साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, सेम साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है। ये थोड़ा सा एलर्जी कर सकता है, किसी को डायरिया कर सकता है, किसी को वोमिटिंग कर सकता है। इस बात का ध्यान रखना है कि यदि कोई पेशेंट यदि ऑरेंज एलर्जी है तो उसे आप ये वाला फ्लेवर नहीं दे, इसमें और भी फ्लेवर आते हैं, उस फ्लेवर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये पूरी जानकारी हो गई एल्कॉफ सिरप के बारे में। इससे रिलेटेड कुछ और जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दे सकते हैं। आपका कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई हेल्थ टिप के साथ, एक नई मेडिसिन रिव्यू के साथ।